ये हमने देखना है कि हम कहीं हसद में तो नहीं मुबतला फिर इसके टेस्ट होते हैं अब हमें पता कैसे चलेगा कि हम हसद में हैं अब हमें पता कैसे चलेगा हम अपने किसी भाई से हसद करते हैं? तो सबसे पहला टेस्ट ये है कि हमने ये देखना है कि यार जब मेरे मुसलमान भाई के पास मालो दौलत आती है तो क्या मेरे दिल में ये ख्याल तो नहीं आता कि इसके पास क्यों है मुझे क्यों नहीं मिली पहला यह है दूसरा पहला टेस्ट है कि उसको दौलत मिली है मुझे क्यों नहीं मिली दूसरा यह है कि अगर उसका कोई नुकसान हो जाता है उसका कोई नुकसान होता है तो मेरा दिल खुश तो नहीं होता कि इसके साथ अच्छा हुआ है अगर हमारे दिल में ये बात है कि किसी का नुकसान हुआ और हमारे दिल में ये बात आई कि अच्छा हुआ इसके साथ तो ये भी हसद की एक अलामत है इससे भी बचना चाहिए और कितना ही हम बुरे इंसान बन गए कितना ही बुरे इंसान बन गए हम कि अपने भाइयों से हसद कर बैठे अपने भाइयों से लड़ाई ले बैठे और ये हसद इंसान की नेकियों को खाई जा रहा और हमें पता ही कोई नहीं है नमाजें भी पढ़ी जा रहे हैं हज भी की जा रहे हैं सदका जक़ात भी दिए जा रहे हैं सब कुछ करी जा रहे हैं लेकिन क्या है हसद है अब यहाँ पर तो हमारे हमारे मुल्क पाकिस्तान में ये भी ट्रेंड चल चुका ये भी एक रिवायत बन गई कि हम बसाओकात सदका खैरात या महाफिल भी इस तरह करवा रहे होते हैं कि यार कहीं वो मेरे से बढ़ ना जाए यार इसने इतना बड़ी कैसे करवा ली मुझे देखो देखी काम कर रहे हैं नहीं हम किसी और के बारे क्यों सोचे हमें चाहिए कि हम रब तला की तकसीम पर राजी रहें रब तला की तकसीम पर राजी रहते हुए अपनी जिंदगी को गुजारें हमें नहीं पता अनुमत लातशर अनजाने में हमारे अमाल ज़ाय हो रहे होते हमें पता ही कोई नहीं होता हम क्यों किसी से चले हम क्यों किसी के बारे में सोचें कि इसको मिला है? इसको क्यों मिला है किस लिए मिला है भाई रब जिसको चाहे अता करे, वो तो बादशाहों को एक पल में फ़कीर कर देता है वो तो फकीरों को एक पल में बादशाह कर देता है वो तो उसके कब्जा कुदरत में है जो मर्जी करना चाहे कर सकता है हमारा किसी पे जोर तो नहीं है अब अगर चलो मान लिया कि एक बंदे के साथ हमारा हसद पैदा हो गया तो हम उस हसद की वजह से क्या हासिल कर लेते हैं अब एक बंदे के पास खुशी है उसके पास मालो दौलत है सब कुछ है और हम उससे हसद कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है वो तो खुश है वो तो खुश है अपनी जिंदगी में तो आप क्यों हसद कर रहे हैं इस हसद की वजह से उसका कोई नुकसान हो रहा है नहीं वो तो अपनी जिंदगी में खुश है वो तो मज़े में है उसको तो परेशानी कोई नहीं है हम अभी फ्री का परेशान है हमें फ्री का जो है ने अपनी नेकियां ज़ाय करी जा रहे हैं अभी सोच रहे हैं कि यार ये क्या हो गया ये क्या हो गया ये क्या हो गया यार जो हुआ है सो हुआ है तेरा भी रब है तू मांग तू जिसको देखता गए तू माशाल्लाह पढ़ फिर रब से दुआ करके बारी ताला इसको भी अता कि मैं भी तेरा बंदा मुझे भी अता फरमा जब तेरा वक्त आएगा तुझे भी मिलेगा तो हम हसद में बड़ा फंस गए आज हर फील्ड में हर एक बंदा दूसरे से हसद कर रहा है हर एक फील्ड में कारोबारी हजरात है तो साथ वाले से हसद है कोई नात खान है तो नात खान से हसद है कोई आलम दीन है तो आलिम दीन से हसद है घर में औरतें हैं एक औरत की दूसरी औरत के साथ हसद है कि इसकी वाह क्यों है मेरी क्यों नहीं है आलम दीन एक दूसरे से हसद करते हैं कि ये ऊपर क्यों है मैं क्यों नहीं हूँ नात खान हसद कर रहे हैं ये ऊपर है मैं क्यों नहीं हूँ कारोबारी हज़रा हसद कर रहे हैं कि एक ही मार्केट में बैठे हैं एक ही दुकान है इसका चल रहा है मेरा क्यों नहीं चल रहा भाई हम तो इस चीज़ पर कादर नहीं हैं तो फिर हसद किस बात का है ये हसद हम रब तला की तकसीम पर कर रहे हैं कि रब तला ने उसे दिया मुझे क्यों नहीं दिया रब तला इसको नवाजता जा रहा है और मुझे देखें दिन ब दिन नीचे चला जा रहा हूं अब हमें तो दुआ करनी चाहिए रब तला से मांगना चाहिए रब तला से कि बारी ताला मुझे भी आता फरमा